सो गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं दोस्तों गाड़ी में एक इरिटेटिंग आवाज़ आ रही है जो कि कंपनी में भी लोग ले गए मगर कस्टमर मगर वहाँ भी लोग दूर नहीं कर पाए। दोस्तों हमने डायग्नोस कर लिया है और आपको दिखाने वाले हैं कि आवाज़ कर रहा है। सो गाइस ये है हमारी दोस्तों काफ़ी डायग्नोस करने के बाद दोस्तों हमने इसको फाइनली पकड़ पाया है। दोस्तों ये हमारी मोटर है, एयर मिक्सिंग मोटर, मिक्सिंग मोटर दोस्तों, जो कि ये हमारा काम करती है हॉट और कूल मोड की तरफ डायरेक्शन को बदलने का काम करती है दोस्तों। और यही दोस्तों बड़ी इरिटेटिंग आवाज़ निकाल रही थी, इसकी अंदर की गरारी ख़राब हो गई है दोस्तों, जिसके कारण ये जैसे ही ऑन करते थे दोस्तों ये बहुत ही ख़तरनाक आवाज़ करती थी, चूहे की तरह आवाज़ निकालती थी दोस्तों, ची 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 करती थी। कस्टमर बहुत इस आवाज़ से इरिटेट हो रहा था दोस्तों। कंपनी में भी ये ले गए मगर कुछ फॉल्ट नहीं दूर कर पाए कंपनी वाले, आवाज़ नहीं पकड़ पाए दोस्तों। उसके बाद ये हमारे गैराज में आए दोस्तों और इनका फॉल्ट हमने दूर किया, पकड़ा दोस्तों और नई मोटर ले आए। देखो दोस्तों नई मोटर देख सकते हैं आप, पुरानी मोटर देख सकते हैं दोस्तों। और इसको जैसे ही दोस्तों हमने चेंज किया और दोस्तों इसकी आवाज़ जो है बहुत ही बेहतरीन, फॉल्ट दूर हो गया दोस्तों और आवाज़ चली गई दोस्तों। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करें।